कोरोना वायरस चीन के वुहान से शुरू हुआ, फिर दुनिया को चपेट में ले लिया। 34,000 से ज्यादा लोग मारे गए। चीन का दावा कि उसने पहले हालात पर काबू पा लिया है। शायद यही वजह है कि यहाँ फिर जानवर के बाजार खुल गए हैं। कुत्ते, बिल्ली, चमगादड़ और बिच्छू खुलेआम बिक रहे हैं। खून और गंदगी से पटे पत्थरों पर मरे हुए खरगोश और बतख दिखते हैं। इनकी खाल उतार दी गई है। इन बाजारों को देखकर लगता है कि चीन ने कोरोना वायरस से कोई सबक नहीं लिया। अब भी साफ सफाई के लिए मानक तय नहीं किए गए हैं। रविवार से गुइलिन प्रांत का बाजार खुल गया। भीड़ भी पहले जैसी ही है। लोगों को यकीन है कि कोरोना संक्रमण खत्म हो गया है और अब चिंता की कोई बात नहीं। स्थानीय लोग इसे विदेशियों की समस्या मानते हैं। गुइलिन के डोंगवान में मीट मार्केट पहले जैसे हो गए हैं। सिर्फ एक चीज बदली है, यहाँ गार्ड तैनात है जो लोगों को तस्वीरें नहीं लेने देते। कोरोना वायरस का पहला मामला वुहान के एक बाजार से सामने आया था। कई हफ्तों तक अधिकारियों ने इसे दबा कर रखा। जब 33 साल के डॉक्टर ली वेन लियांग ने वायरस के बारे में दुनिया को जानकारी दी तो उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। इसके बाद संक्रमण से उनकी मौत हो गई। अब चीनी सरकार यह साबित करने में जुटे कि संक्रमण चीन से नहीं फैला। चीन के सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म वीबो पर दावा किया जा रहा है कि कोरोना वायरस पहली बार नवंबर में इटली में सामने आया था। इसके पहले चीन के एक आर्मी ऑफिसर ने अमेरिकी सेना पर आरोप लगाया था कि वह इस वायरस को चीन लेकर आई। चीन में अब सिर्फ वुहान ही ऐसा शहर है जहां लॉकडाउन पूरी तरह से नहीं हटाया गया है। हालांकि दावा यह है कि 8 अप्रैल को वुहान भी तमाम प्रतिबंधों और लॉकडाउन से बाहर आ जाएगा। अब इन सब बातों को देखकर आपको क्या लगता है? क्या चीन ने कोई वैक्सीन तैयार कर ली है, कोई कोरोना वायरस से लड़ने वाली दवाई तैयार कर ली है, या फिर ये एक चीन की सोची समझी चाल है ताकि दुनिया भी चीन की तरह एक बार फिर से रिलैक्स हो जाए और घरों से बाहर निकलना शुरू कर दे और फिर तबाही को कोई ना रोक पाए? इसके बारे में आपकी क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताइए। ऐसी अन्य वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।